गुड मॉर्निंग स्टूडेंट. सो टूडेज टॉपिक इज टाइडोफाइटा, देन एंजियोस्पर्म, देन जिम्नोस्पर्म्स एंड देन प्लांट. इट इज़ द क्लासिफिकेशंस ऑफ प्लांट्स. यू आर स्टडिंग क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट्स. सो टाइडोफाइटा इन दिस ग्रुप द प्लांट बॉडी इज डिफ्रेंशिएट इंटू रूट, स्टेम एंड लीव्स. मीन्स बेसिकली प्लांट बॉडी फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या हुआ? क्लियर कट leaves, stem and roots present. ठीक है, ये आपने देखा होगा प्रायोफाइट में शूट और लीव्स लाइक स्ट्रक्चर है, बट नॉट शूट, नॉट लीव, ट्रू लीव्स. और एल्गी में तो कोई प्लांट बॉडी डिफ्रेंशिएट नहीं. तो हेयर यू हैव सीन ग्रेजुअली डेवलपमेंट ऑफ प्लांट्स बॉडी. नाउ देयर आर स्पेशल tissues present for conductions of water and other substance. Means second characteristic feature, xylem and phloem like cell develop here. Xylem, phloem like tissues develop here. Means Tidophyta, it is developed cryptogames. Then third is some examples are marsilia. Examples kya hain? Marsilia, second fern, jo fern aap log dekhte ho, and horse tail, fern and horse tail. In previous lecture we had just give these points, horse tail. Bryophyta, Tidophyta, the thallophyta, bryophyta and tidophyta have naked embryo that is called spores. हाँ, यहाँ पर embryo किसके form पर है? Embryo present in form of spores. यहाँ इसको embryo नहीं कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं? Spores. The reproductive organs of plants, all these groups are very inconspicuous and they are therefore called cryptogames. Means कैसे हैं इनके जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हैं वो हिडन हैं. रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स आर हिडन, सो इट इज़ कॉल्ड क्रिप्टो गेम्स. मीन्स ये क्रिप्टो गेम्स में क्यों हैं? रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स आर हिडन. That's a reason it is called as crypto games. तो जब भी आप crypto games का why it kept in crypto games, तो आप clear कर बता सकते हो, क्योंकि इसमें जो reproductive organs हैं वो कैसे हैं? वो hidden हैं. Clear student? So the main points or characteristic feature of tidophytes, we just underline it and we just give points here also. On the other hand, plants well differentiate reproductive tissues and ultimately make seeds are called phanerogames. Or phanerogames में क्या है जो next classification है उसकी specialty क्या है? The plants are well differentiate. अभी हम आपको बताएंगे. And reproductive tissues are ultimately make seeds. जब वो well differentiate और reproductive जो tissues हैं वो क्या form कर रहे हैं? सीड्स फॉर्म कर. तो फेनरोगेम्स में सीड्स होता है, ठीक है. और क्रिप्टो गेम्स में क्या है? स्पोर्स है. दैट इज डिफ्रेंशिएशन ऑल्सो. क्लियर स्टूडेंट? सीड्स आर रिजल्ट ऑफ रिप्रोडक्टिव प्रोसेस. मतलब सीड्स को फेनरोगेम्स में सीड्स फॉर्म हो रहे हैं. सीड्स कब फॉर्म होते हैं? आफ्टर द रिप्रोडक्टिव प्रोसेस. सो इट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. सीड्स आर रिजल्ट ऑफ reproductive process. Now they consist of embryo along with stored food which serve for internal growth of the embryo during germinations. This group is further classified based on whether the seeds are naked or enclosed in food, giving us two group, gymnosperm and angiosperms. Dono mein phanerogames basically kya speciality hai? Phanerogames mein seeds are present there, or but on the basis of seeds are inside the ovary or open, the plants is again classified in two group, gymnosperm or angiosperm. Dear students, these are the some examples of tidophytes.
fern, or this one is Marsilea. Marsilea, we have given these examples in above line. यहाँ देखिए आप leaves like structure है, स्पोरों का कार्प है, ये leaves like structure है, और ये किस के जैसा है, ये है हॉर्स टेल के जैसा है, ये फन में हॉर्स टेल के जैसा है. तो दीज आर द टू एग्जांपल्स. फर्स्ट वन इज मार्शिलिया और सेकंड वन इज फन. एक और ऑर्गेनिजम्स आता है मार्केंशिया. मार्केंशिया और मार्शिलिया दोनों डिफरेंस है. मार्शिलिया इज द मेंबर ऑफ टाइडोफाइट और मार्केंशिया जो है इट इज मेंबर ऑफ ब्रायोफाइट. तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, दोनों में बिल्कुल एकदम क्लास का ही डिफरेंस है. क्लियर स्टूडेंट? सो दीज आर द टाइडोफाइट्स कॉमन एग्जांपल्स. आपका इसके बेसिक जो कैरेक्टरिस्टिक फीचर हैं वी हैव डिस्कस हियर. नाउ नेक्स्ट डिवीजन, वी विल टेक जिम्नोस्पर्म. जिम्नोस्पर्म, द जिम्नोस्पर्म्स मींस नेकेड सीड्स. जिम्नोस्पर्म्स को किस में किया है? इट इज वन ग्रुप ऑफ फैनरोगेम्स और इट इज इट शो नेकेड सीड्स. क्या शो कर रहा है ये? नेकेड सीड्स. स्टूडेंट, जिम्नोस्पर्म मींस नेकेड सीड्स. मींस जिम्नो मींस नेकेड और स्पर्म्स मींस सीड्स. तो इसको इंक्लूड करेंगे हम. वी विल इंक्लूड दिस ग्रुप इन नेकेड सीड्स. द ऑर्गेनिजम्स विच कंटेन नेकेड सीड्स बेसिकली दे आर फाउंड. जिम्नोस्पर्म्स नेकेड सीड्स, इट्स इंक्लूड प्लांट्स विथ नेकेड सीड्स. द सीड्स आर नॉट एनक्लोज्ड इनसाइड द फ्रूट. मतलब फ्रूट्स के अंदर सीड्स नहीं होते हैं. फ्लावर्स आर एबसेंट. जिम्नोस्पर्म का स्पेशलिटी क्या है? फ्लावर्स एबसेंट. दे मे बी आइदर ट्री और श्रब्स. ये श्रब्स के फॉर्म पर भी हैं और ट्री के फॉर्म पर भी हैं. इसमें दो में डिवाइड किया है, साइकेड्स और सेकेंड वन इज कोनीफर्स. जिम्नोस्पर्म्स अगेन डिवाइड इन टू जिम्नोस्पर्म्स. इट इज डिवाइड इन टू ग्रुप. फर्स्ट वन इज साइकेड्स एंड सेकेंड वन इज कोनीफर्स. कोनीफर्स साइकेड्स क्यों हैं? बिकॉज ये ह्यूमिड ट्रॉपिक एरिया में फाउंड होते हैं. द ऑर्गेनिजम्स ऑफ साइकेड्स ग्रुप ऑलवेज फाउंड इन ह्यूमिड ट्रॉपिक्स. ह्यूमिड ट्रॉपिक्स. सेकेंड, प्लांट्स आर मोस्टली यूनिसेक्सुअल. फर्स्ट कैरेक्टर, सेकेंड प्लांट्स. प्लांट्स कैसा होता है बेसिकली? यूनिसेक्सुअल. मींस मतलब क्या हुआ? यूनिसेक्सुअल का मतलब क्या हुआ? कि एक प्लांट्स में कोई एक ही सेक्स होगा, या वो मेल प्लांट्स होगा या वो फीमेल प्लांट्स होगा. तो प्लांट्स इज यूनिसेक्सुअल, बेसिक कैरेक्टर ऑफ साइकेड्स. कोनीफर्स का बेसिक कैरेक्टर क्या है? इट्स इनहैबिटेड इन कूल टेम्परेचर माउंटेन. ये कहाँ पर मिल रहा है? कूल टेम्परेचर मीन्स माउंटेन में, हिली एरिया पे ये बहुत ज़्यादा मिलते हैं. इसमें आ रहा है फर, पाइनस, ठीक है. लीव्स इसके नीडल्स लाइक होती हैं. कैरेक्टरिस्टिक फीचर, लीव्स आर नीडल लाइक. क्लियर स्टूडेंट? नीडल का मतलब कैसा होता है? नुकीली. नीडल लाइक, लीव्स आर नीडल लाइक मीन्स पॉइंटेड. इट इज पॉइंटेड और दैट्स अ रीजन इट्स इंक्लूडेड कोनीफर्स नीडल लाइक प्लांट्स वेयर. और सेकेंड इसका इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, प्लांट्स. प्लांट्स आर bisexual. Both plants bear both sexes, male and female. So these are the basic character of gymnosperms.
We have given there two examples there, gymnosperms. Next one is angiosperms. Angiosperms is a developed, ये क्या है? Well developed plants. Well developed plants, or it consists of seeds or seeds present. Second क्या? Seeds present inside the fruits. Seeds कहाँ होते हैं? Fruits के अंदर होते हैं, ठीक है. It is large group. क्या है ये? सबसे ज़्यादा plants इसी में है. Large group of plants. Plants का बहुत बड़ा group है. Second है plants body highly differentiate. Plants body कैसी है? Highly developed. Highly developed का मतलब क्या है? It show division of labor means हर वर्ग के लिए एक स्पेशल टाइप के टिश्यूज होते हैं. मीन्स रूट, स्टेम, लीव्स, फ्लावर एंड फ्रूट्स. मीन्स कितने इसके पार्ट हो गए? लीव्स, रूट्स, स्टेम, फ्लावर्स एंड फ्रूट्स, ठीक है. फ्लावर्स क्या है? रिप्रोडक्टिव पार्ट्स हैं. फ्लावर्स आर रिप्रोडक्टिव पार्ट्स. फ्लावर्स इसका स्पेशल रिप्रोडक्टिव पार्ट्स है, ठीक है. नेक्स्ट, सीड्स प्रेजेंट इनसाइड द फ्रूट्स. क्लियर स्टूडेंट? तो इसीलिए इसमें सीड्स सो हैं. और जिम्नोस्पर्म्स में क्या है? सीड्स आर ओपन. क्लियर? सीड्स आर इजली एसेंशियली कंटेन एम्ब्रियो एंड नरिशिंग मटेरियल टू द कॉटिलिडन्स. डिपेंडिंग अपन द नंबर ऑफ कॉटिलिडन्स प्रेजेंट. नाउ एंजियोस्पर्म्स अगेन डिवाइड इन टू पार्ट्स. एंजियोस्पर्म क्लासेस को फिर दो पार्ट्स में डिवाइड किया है. फर्स्ट वन इज मोनोकॉटिलिडन्स और सेकेंड वन इज डाइकॉटिलिडन्स. मीन वन कॉटिलिडन्स इज प्रेजेंट मोनोकॉट, वन टू कॉटिलिडन्स इज प्रेजेंट डाइकॉट. तो दिस वर्ड नाउ वी विल दिस इज द मेन पॉइंट्स ऑफ एंजियोस्पर्म्स. नाउ वी विल रीड फॉलोइंग लाइन. द वर्ड इट इज मेड अप ऑफ टू ग्रीक वर्ड. एंजियो मीन्स कवर्ड, स्पर्म मीन्स सीड्स, कवर्ड सीड्स, ठीक है. वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड. द सीड्स डेवलप्ड इनसाइड द ऑर्गन्स विच इज मॉडिफाइड इंटू अ फ्रूट्स. सीड्स किसके अंदर है? फ्रूट्स के अंदर है. दिस इज कॉल्ड एज फ्लावरिंग प्लांट्स. अगेन वी हैव राइट देयर कि फ्लावर्स आर प्रेजेंट. सो इट इज कॉल्ड एज फ्लावरिंग प्लांट्स. प्लांट्स एम्ब्रियो इन सीड्स हैव स्ट्रक्चर कॉल्ड कॉटिलिडन्स. सीड्स प्लांट्स का जो एम्ब्रियो है उसका सीड्स में एक स्ट्रक्चर होता है, इट इज कॉल्ड एज कॉटिलिडन्स. कॉटिलिडन्स का दूसरा मीनिंग क्या है? सीड लीव्स. कॉटिलिडन्स मीन्स एंजियोस्पर्म कॉटिलिडन्स, इट इज मीन्स सीड लीव्स. एंड इट गिव्स न्यूट्रिशन ड्यूरिंग द जर्मिनेशंस ऑफ सीड्स. ये सीड्स के जर्मिनेशंस में कॉटिलिडन्स सीड्स को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करते हैं, ठीक है. इसके अलावा कॉटिलिडन्स रिप्रेजेंट द बिट ऑफ प्री डिजाइन प्लांट्स इन द सीड्स. और कॉटिलिडन्स एक तरीके से प्री डिजाइन प्लांट है. एक किस फॉर्म पर? बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ प्लांट्स. द एंजियोस्पर्म आर डिवाइड इनटू टू ग्रुप्स ऑन द बेसिस ऑफ कॉटिलिडन्स. ऑलरेडी वी हैव डिस्कस्ड ऑन द बेसिस ऑफ कॉटिलिडन्स. इट इज डिवाइड इन टू. फर्स्ट वन इज वैन सीड्स हैविंग सिंगल कॉटिलिडन्स आर मोनोकॉटिलिडन्स और मोनोकॉट. वैन सीड्स हैविंग टू कॉटिलिडन्स आर डायकॉट, ठीक है. द एग्जाम्पल्स डायकॉट का एग्जाम्पल्स इसमें दिया हुआ है. मोनोकॉट का एग्जाम्पल्स इट इज
पैपिनो पेंडुलम, ठीक है, डायकोट्स का आइपोमोया, ठीक है, दीज आर द एग्जाम्पल्स जिसको हम लोग कॉटिलेडन्स में सीड्स, हम लोग ग्राम सीड्स वगैरह इंक्लूड कर सकते हैं कॉटिलेडन्स में, मोनोकॉट में वीट सीड्स को इंक्लूड करते हैं, ठीक है. सो दिस इज द मोनोकॉट और डायकॉट डायकॉट. नेक्स्ट वन इज क्लासिफिकेशंस. सो वी विल टेक क्लासिफिकेशंस, प्लांट क्लासिफिकेशंस. नाउ हेयर ब्रीफ डिस्क्रिप्शंस गिवन देयर क्लासिफिकेशंस. सो फर्स्ट वन इज किंगडम प्लांट. किंगडम प्लांट्स इट इज बेसिकली डिवाइड इन टू. फर्स्ट वन डू नॉट हैव डिफरेंशिएट प्लांट बॉडी. यदि प्लांट बॉडी डिफरेंशिएट नहीं है, इट इज इंक्लूड इन थैलोफाइटा. हैव डिफरेंशिएट प्लांट बॉडी, इट इज इंक्लूड, दो में इंक्लूड किया है, ब्रायोफाइटा, ठीक है, टाइडोफाइटा, फैनरोगेम्स. अब किस किस बेसिस पे लेट अस वी डिस्कस. तो डू नॉट डिफरेंशिएट प्लांट बॉडी, थैलोफाइटा, ठीक है. और यदि प्लांट बॉडी थोड़ा डिफरेंशिएट हुई है विदाउट स्पेशलाइज वेस्कुलर बंडल, ब्रायोफाइट्स की स्पेशलिटी क्या है, नो कंडक्टिंग टिश्यूज. कंडक्टिंग टिश्यूज कैसे हैं, एबसेंट हैं, ठीक है. तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हो कि धीरे धीरे डेवलपमेंट हो रहा है. व्हेन कंडक्टिंग टिश्यूज आर एबसेंट इट इज ब्रायोफाइटा. व्हेन कंडक्टिंग और वेस्कुलर टिश्यूज आर प्रेजेंट इट इज अगेन डिवाइड इन टू पार्ट्स ऑन द बेसिस ऑफ seed. If it do not produce seeds, it is tidophyta. Its produce seeds means phanerogames. ठीक है, मतलब यदि seeds present है तो वो phanerogames, नहीं present है तो tidophyta. अब now phanerogames we again divide in many parts on the location of seeds. Location of seed. When naked seeds, it is gymnosperm. When seeds present inside the fruits, it is angiosperm. Again यहाँ भी हम लोग उसको वो कर लेंगे, ये किसके बेसिस पर है, plants differentiate किए हैं दो पर, on the basis of their plant body. Their plant body. Clear student? यदि plant body में differentiate है तो वो इस वाले group में आ जाएगी, किस में, bryophyte में और tidophyte में. यदि plant body differentiate नहीं है तो वो thallophyta में. Clear? और ये यहाँ plant body differentiate की गई है on the basis of conducting tissues. On the basis of conducting tissues. Clear student? We have already discussed. Now angiosperms, it is one having seeds with two cotyledons, it is dicot. Have seeds with one cotyledons, it is monocot. So this is the brief accounts of classification of plants. So आपको पूरा एकदम प्लांट्स के क्लासिफिकेशंस को क्लियर कर लेगा कि कौन से बेसिस पे प्लांट्स को क्लासिफाइड किया है. और वो इस तरीके से आप लोग ने देखा कि जब हम क्लासिफिकेशन प्लांट्स का करते हैं तो कैसे वह मूव कर रहे हैं. हम लोग मूव कर रहे हैं डीपेस्ट सबसे पहले ब्रॉडेस्ट क्लासिफिकेशन, देन वी विल गो टू द लोअर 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 और लास्ट में हम उसको लोएस्ट क्लासिफिकेशन तक लेकर जाते हैं. तो क्लासिफिकेशन हमारा कहाँ से हो रहा है, ब्रॉडर क्लासिफिकेशन टू लोएस्ट, ठीक है. किंगडम हमारा किस में आ जाएगा, ब्रॉडर क्लासिफिकेशन में किंगडम, और लोएस्ट में क्या जाएगा, स्पीशीज. क्लियर स्टूडेंट? तो स्पीशीज लास्ट क्लासिफिकेशन है. सो आई थिंक स्टूडेंट यू हैव अंडरस्टूड बेसिक डिफरेंसेस और बेसिक सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशंस यू हैव अंडरस्टूड. और इसके बाद नेक्स्ट क्लास आई विल टेक क्लासिफिकेशंस ऑफ एनिमल और किंगडम
and Emilia. So you read this lecture or this lecture very clearly, listen it again, read from your book, and if any problem is there, you just find out or you just take out your problem and you can discuss as to me. Thank you, student. Have a nice day.